सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रो इन्फोटेक। आज मैं आसूस टफ गेमिंग लैपटॉप मॉडल FX505DY में हार्ड डिस्क कैसे रिप्लेस करते हैं, चलिए इस वीडियो में देखते हैं। पावर बटन को प्रेस करते हैं और देखते हैं इसके बायोस मोड में हमारा हार्ड डिस्क डिटेक्ट कर रहा है या नहीं कर रहा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको स्टोरेज में नो स्टोरेज डिवाइस प्रेजेंट ये मैसेज है। हमारा कोई भी हार्ड डिस्क डिवाइस प्रेजेंट नहीं कर रहा और हमारे बायोस में भी शो नहीं कर रही है। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग हार्ड डिस्क रिप्लेस करके देखते हैं। तो जल्दी से इसे ऑफ कर लेते हैं। बॉटम केस की तरफ जितने भी स्क्रू हैं सारे स्क्रू को रिमूव कर लेना है। और बॉटम केस आसानी से ओपन हो गई है। इसे साइड में रख लेते हैं और हमें सबसे पहले बैटरी रिमूव करना है। तो ये बैटरी केबल है, इसे हमें सबसे पहले रिमूव कर लेते हैं इसे। ये हमारा बैटरी रिमूव हो गई है और ये हार्ड डिस्क स्लॉट है और ये हमारा SSD स्लॉट है। आप यहाँ पे एक SSD भी लगा सकते हैं, अपग्रेड कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको हार्ड डिस्क रिप्लेस करके दिखाऊंगा। तो थोड़ा बहुत क्लीनिंग कर लेते हैं जो भी हल्की फुल्की डस्ट है, और चलिए मैं जल्दी से आपको हार्ड डिस्क रिप्लेस करके दिखाता हूँ।
चलिए जल्दी से मैं इसे ओपन करके देखता हूँ कि हमारा हार्ड डिस्क डिटेक्ट कर रहा है या नीड कर रहा है बायोस में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टोरेज में हमारा 1 TB का हार्ड डिस्क डिटेक्ट कर रहा, देख सकते हैं। तो जो हमारा पहले का जो हार्ड डिस्क था वो बैड हो गया है, ख़राब हो गया है, और ये जो हमारा हार्ड डिस्क है वो डिटेक्ट भी कर रहा है जो न्यू लगाया हूँ मैंने। तो चलिए जल्दी से इसे मैं फिट कर लेता हूँ, और जो भी सारे स्क्रू हैं सारे स्क्रू को मैं फिर से लगा लेता हूँ। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए।